अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हमने संडे का दिन है तो बर्ड्स को हमने थोड़ा एंजॉय कराना है। तो आज हमने इनको अंडा साथ एग बिस्किट्स और साथ हमने कुछ अपने डाले हैं इंग्रेडिएंट्स, जिसमें आता है एग शेल, आता है कैल्शियम, आता है और डिफरेंट और आइटम आते हैं। तो वो हमने बर्ड्स को डाल के आज हम दे रहे हैं। तो देखिए माशाल्लाह कितना खुशी से खा रहे हैं। तो मौसम थोड़ा चेंज हुआ है, ठंड हो गई है अगेन, तो हमने कहा आज बर्ड्स को दे दें, क्योंकि कुछ बर्ड्स के साथ बच्चे हैं और जो है वो फिर बच्चे मरे नहीं, इस वजह से हम ये दे रहे हैं ताकि उनका जिस्म गर्म रहे। मैं आपको दिखाता हूँ बच्चे। ये हमारा येलो साइडेड का है माशाल्लाह, ये जी येलो साइडेड का भी है, ठीक है। तो इस तरह हमारे पास कुछ और बर्ड्स भी हैं, उनके भी बच्चे निकले हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो माशाल्लाह से देखें सब इंजॉय कर रहे हैं। इनके साथ भी बच्चे हैं, इनके बच्चे मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी, ये माशाल्लाह इन दोनों के बच्चे हैं, ठीक है। तो इस तरह हमने सब बर्ड्स को ये डाला है थोड़ा थोड़ा। ये हमारा येलो सनकनोर हो गया, ये हमारा रोज़ीला हो गया, देखें रोज़ीला फीमेल, वो मेल हो गया, ये खा रहे हैं अभी। तो माशाल्लाह सब बर्ड्स जो हैं वो एंजॉय कर रहे हैं। ये हमारा कॉलोनी केज टाइप के लिए बस हमने कॉकटेल को इसमें छोड़ा हुआ है, जितने भी हमारे साथ बच्चे बड़े सबको। और ये हमारा रॉ का पेयर है, जिसमें देखें रॉ मेल खा रहा है। ये असल में दोनों की भी लगती नहीं है, डरते हैं। और यहाँ हमारा है जो रिंग नेक का पेयर है, तो वो इसकी वीडियो आप देखें। तो मैं आपको ये अपने रिंग रेक के बच्चों की प्रोग्रेस दिखाता हूँ। माशाल्लाह से चार बच्चों माशाल्लाह, ये हमारा रिंग नेक का पेयर। तो ये हमारी सुबह की रूटीन है। अभी हमने इनको एग वगैरह डाले हैं, अभी हम इनको पानी डालेंगे, बाजरा डालेंगे और बस ये आज का इनका काम मुकम्मल हो जाएगा। कमरा हमने साफ़ किया हुआ है। इसके बाद हम आपको थोड़ा बाहर विज़िट कराएं, जो हम गोट फार्म बना रहे थे। तो गोट फार्म का काफ़ी काम हो गया है, बारिश हो रही है आज, तो वो भी मैं आपको विज़िट कराऊँ। तो ये देखें जी, जो हमने ज़मीन बनवानी थी वो हमने बनवा ली है, स्लाइडिंग जो हमने आपको कहा था। तो अभी बस ये है कि ये ऊपर लकड़ी के पट्टे इसके ऊपर रख देंगे, तो बस ये तैयार है। और साइडें जो है हम इसको बंद करना है, और ऊपर जो है वो वाटर प्रूफ तारपाल वगैरह हम लगाएंगे ताकि बारिश से भी बचे रहें। तो इसमें यह है कि हम यहाँ पे पानी मारेंगे, ज़ोर से पानी यहाँ पे मारेंगे तो ये सारा जो गंद वगैरह होगा वो स्लाइड करके उधर चले जाएगा, ठीक है, दूसरी साइड पे। और दूसरी साइड पे हमने यहाँ पे भी पाइप लगवाना है, तो इधर एक पाइप आ जाएगा जिसके अंदर वो सारा गंद पानी आएगा, और फिर वो इधर से होता हुआ इधर से इधर एक जाली लग जाएगी, जिधर गंद उधर ही रुक जाएगा और पानी उसमें से निकल के नाली में चला जाएगा। तो अभी ये सेटिंग है। तो होप सो आप लोगों को समझ आई हो। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द ये काम मुकम्मल कर देंगे हम भी, और इंशाल्लाह गोट फार्मिंग हम स्टार्ट करने वाले हैं। बाकी आप दुआ करें कि अल्लाह हमें कामयाब करें। मेरे साथ रहिएगा, तो इंशाल्लाह और मज़ीद वीडियो से आपको इन्फॉर्म करूँगा, और गोट फार्मिंग के बारे में भी बताया करूँगा, और आपको इंशाल्लाह बर्ड्स के बारे में भी बताऊँगा। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।